फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बात करने वाली हूँ अजवाइन के पानी के बारे में, जिसपे मैं कई वीडियो बना चुकी हूँ कि अगर आपके बच्चे को सर्दी है, खांसी है, बहुत ज़्यादा जकड़न है या नाक बह रही है या बंद है, सीने से अगर खर खर की आवाज़ आ रही है, तो इस सब में अजवाइन का पानी बहुत फ़ायदा करता है। मैं कई वीडियो में बता भी चुकी हूँ। अगर आपका बच्चा 0 माह का भी है तो भी आप अजवाइन का पानी दे सकते हैं। लेकिन उसके बाद भी बहुत से लोगों का क्वेश्चन आता है कि मैम इसको किस तरह से बनाएं और इसको कितनी डोज देनी, कितने एज के बच्चे को, जो कि बता चुकी हूँ। लेकिन आज मैं पूरी तरह से उसको एक्सप्लेन करूँगी, बनाकर आपको दिखाऊँगी और साथ में ये दिखाऊँगी भी कि आपको कितने एज के बच्चे को देना है। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक पे है, शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा जिससे कोई इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है और उसमें फिर 1 कप पानी ऐड कर रही हूँ। 1 कप पानी लेना है और उसके बाद इसमें 1 चम्मच भर कर अजवाइन ले लेना है और फिर इसको हाई फ्लेम पे हमको बॉयल करना है। हाई फ्लेम पे ही इसको बॉयल करें, अच्छे से इसका अर्क, अजवाइन का जो भी अर्क है अच्छे से पानी में आ जाना चाहिए। हल्का सा हिलाते हुए इसको बॉयल कर लें। और ये 0 माह से और बड़े बच्चे तक के लिए, या आपको खुद भी अगर सर्दी जकड़न हो गई है तो आप भी इसका यूज़ कर सकती हैं। अभी आके मैं बता रही हूँ कैसे यूज़ करना है। तो ये छोटे बच्चों से लेके बड़े तक के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है अजवाइन का पानी। और इससे अगर आपको सर्दी है, जकड़न है, या आपके बच्चे को सर्दी जकड़न है, नाक बह रही है, कफ़ बहुत हो गया है, तो उसमें काफ़ी रिलीफ मिलेगा। और अगर पेट में भी कफ़ की वजह से, जकड़न की वजह से पेट में भी कोई दिक्कत हो गई है तो पेट में भी आराम मिलेगा। अगर गैस बन रही है, पेट में दर्द हो रहा है, तो उसमें भी आराम मिलेगा। अब पानी आधा हो चुका है, मैं इसकी फ्लेम को ऑफ़ कर रही हूँ। अब अजवाइन का अर्क पानी में अच्छे से आ गया है और अब मैं इसको छान लूँगी। ये बहुत ही फ़ायदेमंद रेमेडी है, आप अपने बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई करिएगा। इसको मैं एक बाउल में छान रही हूँ और क्या आगे कैसे देना है वो भी मैं आपको बता रही हूँ अभी। इसको आप डेली बनाकर फ्रेश ही अपने बच्चे को दीजिएगा, ढककर आप रख दीजिए, 1 दिन यूज़ कर सकते हैं। और जब बच्चे को देना हो तो गुनगुना कर लीजिए। अगर आपका बेबी 0 मंथ का है तो आप ये 5 बूंद आप दे सकते हैं। यहाँ तक आप लेंगे तो 5 बूंद आएगा। और 0 माह से 3 माह के बच्चे को आप 5 बूंद दीजिए। और अगर उससे बड़ा आपका बच्चा है तो आप ये 10 बूंद दे सकते हैं। और हर 4-4 घंटे पे आपको देना है। अगर आपका बच्चा 3 माह से ऊपर का है तो हर 4-4 घंटे पे दीजिए। अगर 3 माह का है, 0 माह से 3 माह तक का है, तो आप हर 6-6 घंटे पे दीजिए। और अगर 6 माह से ऊपर का आपका बच्चा है तो आप 1 चम्मच उसको हर 4 घंटे पे दीजिए। और बच्चा अगर 1 साल से 3 साल के अंदर है तो आप 2-2 चम्मच हर 4-4 घंटे पे गुनगुना करके बच्चे को दे सकते हैं। 3 साल से 5 साल का बच्चा है तो जितना ये मैंने बनाया है इसका आप 1/4 हिस्सा अपने बच्चे को आप हर 4-4 घंटे पे गुनगुना करके दे सकते हैं। उससे बड़ा बच्चा है 5 साल का तो आप एक बार में बच्चे को जितना बना है इसका आधा दे सकते हैं। उससे बड़ा बच्चा है तो एक बार में आप ये पूरा अपने बच्चे को पीने को दे सकते हैं। और अगर आपको पीना है तो आप एक बार में पूरा इसको पी सकते हैं। सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आप इसको पी सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आपने सारा प्रोसेस देख लिया होगा कि कैसे बनाया है और कितना किस एज के बच्चे को देना है। तो इस वीडियो को लाइक के साथ साथ शेयर भी करिए जिससे और भी लोगों को ये रेमेडी पहुँच सके और लोग इसका फ़ायदा उठा सकें।